अस्सलाम वालेकुम ब्रदर्स। भाई इस वीडियो में ना इतनी हवा चल रही थी, पता नहीं है आपको इस हवा में मेरी वॉइस सुनाई दे रही है नहीं दे रही है। तो मैंने ना पीछे से ना छोटा सा बैकग्राउंड वॉइस लगा दी है। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो की आवाज़ ज़रूर आएगी। अगर आपको नहीं आती, आपने ये मुझे इस वीडियो पर कमेंट, किसी और वीडियो पर भी कमेंट कर सकते हैं। तो भाई साहब, आपने मुझे बताना है आपका फेवरेट बॉलर कौन सा है और आपका फेवरेट एक्शन कौन सा है और आप किस टीम को सपोर्ट करते हैं। मेरी टीम है सिंपल जंप, ओके एंड फास्ट। हमें हाई, लो एंड मीडियम में हमें कौन सी जो टेनिस खेलते हैं, उनको हाई जंप करनी चाहिए। जो हार्ड खेलते हैं उनको